आज हम मज़ेदार सोना चिकन बनाने वाले हैं। सबसे पहले चिकन को छोटी पतली में काट लें। फिर सूप बनाने के लिए उस बर्तन में फेंक दें। एक और गोश्त डाल दें। फिर कच्ची 5 गंगुले वाले आलू शामिल करें। फिर बोरियां गेंदी डांस वगैरह, फिर गोरगन फूल और अदरक के टुकड़े डाल दें। फिर पानी डालकर तेज आग पर उबालें। फिर कटी हुई चिकन में नमक, चीनी, काली मिर्च, काली स्टार, अंगुलियों, अदरक और प्याज डालकर अच्छी तरह मिक्स करें। फिर फूल, फंगस और मूंगफली के तेल डालकर मिक्स करें। फिर तकरीबन 5 मिनट तक भाप लें। फिर कटी हुई सुर्ख प्याज, गरम तेल और हल्की सोया सॉस डालकर मिक्स करें। तो फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी तैयार है।